तो गाइस इस लड़के के दिमाग में एक खतरनाक सा आइडिया आया होता है। आज ये एक तरबूज वाली आइसक्रीम बनाने वाला है। अगर आप सबको भी आइसक्रीम खाना पसंद है तो मुझे कमेंट में अपनी फेवरेट आइसक्रीम का नाम जरूर बता। इस लड़के ने तो तरबूज और दूध को एक साथ मिला दिया, जो कि देखने में बहुत ही ज्यादा बढ़िया लग रहा है। जब तक ये लड़का इस आइसक्रीम को बना रहा है तब तक आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। ये लड़का जिस तरह आइसक्रीम को बना रहा है लगता है ये खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी होने वाली है। लगता है इस लड़के की आइसक्रीम जम चुकी है, अब ये आइसक्रीम के टुकड़े करने वाला है। आप सबको इसकी आइसक्रीम कैसी लग रही है? अगर आपको ये घर पे ट्राई करना है तो आप आसानी से कर सकते हो। ये तो खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी होने वाली है।